क्या आपको भी लगता है कि खांसी में दूध पीने से बलगम बन जाती है? चलिए देखते हैं साइंस क्या कहती है। रिसर्च के मुताबिक जब हम दूध पीते हैं तो दूध का गाढ़ापन हमारे गले में चिपक जाता है, जिसे मिल्क म्यूकस इफेक्ट कहते हैं। ये कोई बलगम नहीं होती। इसलिए अगर दूध पीना है तो गर्म पीना है, उसमें आधा चम्मच हल्दी डाल के पी सकते हैं। अगर हल्दी अच्छी नहीं लगती तो शहद डाल के पी सकते हैं। इनका एंटी इंफ्लामेटरी इफेक्ट गले को राहत देगा। अगर आपको दूध से एलर्जी है तो आप दूध नहीं पिएंगे। इसलिए अगली बार अगर खांसी हो तो दूध से डरने की जरूरत नहीं है। तरीका सीखिए कि दूध कैसे पीना चाहिए। इसी तरह की और वीडियोस के लिए मेरे साथ जुड़े रहे।